नमस्कार दोस्तों। मध्य प्रदेश में बच्चों की मौत की खबर पूरे देश को हिला के रख दिया है। क्या आपने कभी सोचा है कि जो कफ सिरप हम खांसी ठीक करने के लिए पीते हैं वो क्या कभी जहर बन सकती है? सोच के ही डर लगता है, लेकिन ये सच हुआ है। मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा गांव में लगभग 17 बच्चों की मौत हो चुकी है। इसकी वजह सिर्फ कफ सिरप बताया गया है। वीडियो में जो कफ सिरप दिखाया जा रहा है, ये वही कफ सिरप है जो मध्य प्रदेश में लगभग 17 बच्चों की मौत का जिम्मेदार है। अपने घर के सिरप को चेक करें, कहीं कोल्ड ड्रिंक नाम लिखा है तो उसे तुरंत फेंकें।